ठीक है, अभी हम लोग जो डिस्कशन करेंगे और समझना भी इसको, ठीक है, वो है वीआरवी का, वेरिएबल रेफ्रिजरेंट वॉल्यूम और वेरिएबल रेफ्रिजरेंट फ्लो। ठीक है, और ये डायग्राम जो तुमको दिख रहा है, जो आपको दिख रहा है, ये 3 पाइप वीआरवी डिजाइनिंग है। 3 पाइप डिजाइनिंग 3 पाइप डिजाइनिंग का सबसे बड़ा प्रॉपर्टीज ये होता है कि आप हीटिंग और कूलिंग दोनों एक साथ हो सकता है। ठीक है, राइट। इसमें सबसे पहले हम तुमको कंपोनेंट हम बता दे रहे हैं। ये जो फेज दिख रहा है आपको, ये फेज यहाँ से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, ये आउटडोर फेज है, ये आउटडोर फेज है, और इधर इंडोर फेज रहेगा। एक आउटडोर से मैक्सिमम 60 इंडोर आप कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, लेट स्टार्ट करते हैं। ये है इन्वर्टर कंप्रेसर, बीआरबी में यूज करते हैं हम लोग इन्वर्टर कंप्रेसर। अब सबसे पहला कंडीशन है कूलिंग मोड के लिए। ठीक है, इंडोर 1 में कूलिंग मोड जैसे कि मैंने लिखा हुआ है, इन्वर्टर कंप्रेसर से दोस्त हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर वेपर रेफ्रिजरेंट डिस्चार्ज लाइन से डिस्चार्ज हुआ, ये आगे बढ़ता है। आगे बढ़ने के बाद इस रिवर्स वाल्व के अंदर से इस एक्सचेंजर में इंटर करता है। एक्सचेंजर में इंटर करने के बाद ये लाइन आगे आ जाता है, हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर लिक्विड रेफ्रिजरेंट। इस एक्सचेंजर में वेपर हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर वेपर कन्वर्ट हो जाता है हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर लिक्विड में। आपका इस लाइन से हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर लिक्विड आगे बढ़ते हुए इस लाइन से आप इंडिकेशन देख रहे हैं, ये इंडिकेशन आगे आता है, दिख रहा है, आगे जा रहा है। आगे जाने के बाद ये इंडोर 1 के इवोपरेटर कॉइल में इंटर किया। इंडोर 1 के इवोपरेटर कॉइल में इंटर करने के बाद ये जो इंटर कर रहा है, और इंडोर यूनिट के इंटर करने से पहले इसको एक EXV से गुजरना है। EXV दैट मीन्स इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व। इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर लिक्विड को कन्वर्ट कर देता है लो प्रेशर लो टेम्परेचर लिक्विड में, और इसके एक्सचेंजर में इंटर होता है लो प्रेशर लो टेम्परेचर लिक्विड। और ये लो प्रेशर लो टेम्परेचर का जो लिक्विड है, ये इसमें लो प्रेशर लो टेम्परेचर वेपर में कन्वर्ट हो जाता है हीट एक्सचेंज का होने के बाद। और ये वेपर आपका सक्शन लाइन से आप देख रहे हैं, ये इंडिकेशन, ये पॉइंट देखिए, ये सिंबल, ये वापस आता है आउटडोर यूनिट में वापस, और एक्यूमुलेटर से होते हुए कंप्रेसर में इन हो जाता है। और इस तरीके से बीआरबी कूलिंग मोड प्रोड्यूस करता है कूल एयर। ये आप देख रहे हैं, ये जो ब्लैक कलर का ये मैंने बनाया है, ये ब्लैक कलर का सिंबल मतलब हॉट एयर इसके इंडोर यूनिट में इंटर कर रहा है, और ये जो डॉटेड लाइन है ये चिल्ड एयर है, ठंडा हवा है जो कि बाहर डिस्चार्ज हो रहा है इंडोर यूनिट से। सेम आते हैं सेकंड सिचुएशन की बात किया जाए हीटिंग मोड का, तो कंप्रेसर है इन्वर्टर कंप्रेसर, और ये लाइन है हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर लाइन दैट इज डिस्चार्ज लाइन। ये लाइन आगे आया, आगे आने के बाद अब ये लाइन हीटिंग के लिए इधर मुड़ गया है, इस रिवर्स सेकंड रिवर्स वाल्व में, ये एक्सचेंजर में नहीं जाएगा। ठीक है, हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर वेपर, ये आप सिंबल देख रहे हैं, इससे हम इंडिकेट कर रहे हैं हीटिंग मोड के लिए। हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर वेपर ये कंटिन्यू इस लाइन से आगे बढ़ रहा है, आगे बढ़ते हुए यहाँ से ये लाइन आप खुद आप देख रहे हैं, ये सिंबल इस इंडोर यूनिट के एक्सचेंजर में इंटर करता है। इंटर करने के बाद एंड ऑफ द पॉइंट हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर वेपर रेफ्रिजरेंट कन्वर्ट हो जाता है हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर लिक्विड में, राइट। वो लिक्विड आपका इस लाइन से आगे बढ़ता है और इंडोर यूनिट से बाहर निकलता है। बाहर निकलते के साथ ये EXV के कांटेक्ट में आता है, इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व। EXV हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर लिक्विड को कन्वर्ट कर देता है लो प्रेशर लो टेम्परेचर लिक्विड में, और लो प्रेशर लो टेम्परेचर का लिक्विड वापस सक्शन लाइन से आगे बढ़ता है और वापस कंप्रेसर वापस आउटडोर यूनिट में, आउटडोर यूनिट से वापस सक्शन लाइन से होते हुए एक्यूमुलेटर से होते हुए कंप्रेसर में, और इस तरीके से हीटिंग एयर प्रोड्यूस होता है और इस तरीके से कूलिंग एयर प्रोड्यूस होता है।
ठीक है, स्टॉप कर दो।